दोस्तों ये है गैम्बल स्क्वेल, एक ऐसा पक्षी जो अपने सिर पर लगी हुई काले पंखों की कलगी से तुरंत पहचाना जाता है। ये पक्षी अमेरिका और मेक्सिको के रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है और सबसे कमाल की बात, ये ज्यादातर समय उड़ता नहीं बल्कि तेज दौड़ता है। मादा क्वेल एक बार में देती है करीब 10 से 12 अंडे और जन्म के कुछ घंटों बाद ही बच्चे मां के साथ चलना शुरू कर देते हैं। ये पक्षी झुंड में रहते हैं और उनके छोटे छोटे चूजों की लाइन देखना वाकई किसी चमत्कार से कम नहीं। तो दोस्तों, क्या आपने कभी इतने सारे क्वेल चूजों का झुंड देखा है? अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना।